ध्वनियों और वाइब्रेशन का अध्ययन सदियों से वैज्ञानिकों को आकर्षित करता रहा है। उदाहरण के लिए एंथोनी हॉलैंड नामक एक साइंटिस्ट ने हाल ही में दिखाया कि साउंड की कुछ वेव्स से कैंसरस सेल्स यानी कैंसर की कोशिकाएं को पूरी तरह से नष्ट किया जा सकता है। लेकिन आप यह जानकर हैरान हो जाओगे कि प्राचीन भारत के ऋषि मुनि कई बीमारियों को ठीक करने के लिए विभिन्न ध्वनियों और मंत्रों का उपयोग करते थे। प्राचीन वैदिक ऋषियों ने कई असाधारण उपलब्धियां हासिल करने में साउंड और वाइब्रेशन के महत्व को समझा था। इस संस्कृति के बारे में सबसे दिलचस्प चीजों में से एक ये है कि हमारे प्रत्येक देवता को हमेशा एक संगीत के यंत्र के साथ देखा गया है। इससे पता चलता है कि प्राचीन भारतीय आज के मॉडर्न साइंस से कई गुना तेज थे।